भाई का आया है पार्सल, तो 2-3 मिनट लेट हो गया। पार्सल ले रहे हैं भाई। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज का ब्लॉग है, जा रहे हैं जमशेदपुर भाई का कार का टायर चेंज कराने। चारों टायर ख़राब हो गया है, तो भाई आ रहे हैं, दिखाते हैं आपको। और बाकी ये तो खड़े हैं भाई। ये गाड़ी का कराना है टायर चेंज, चारों टायर हो गया है ख़राब। भाई बैठे हैं अंदर, तो भाई हैं, कराएंगे टायर चेंज। चलिए आगे। भाई का आया है पार्सल, तो 2-3 मिनट लेट हो गया। पार्सल ले रहे हैं भाई। तो फाइनली पहुंच गए हैं टायर दुकान। भाई का गाड़ी लगा हुआ है, बातचीत चल रहा है टायर दुकान का। कराएंगे गाड़ी का टायर चेंज। अंदर में चल रहा है ओनर से बात। भाई लोग हैं तो लगा दिया भैया गाड़ी, इसको उठा रहे हैं, करेंगे भी टायर चेंज। इधर देखिए सर, रोड में दुकान इसका शोरूम। भाई कर दिया है काम स्टार्ट, लगा दिया है प्रेशर में, टायर खोल दिए थे। ये भैया कर रहा है, अभी आ रहे थोड़ा सा दिखते हैं। एक निकाल दिया है, जा रहे हैं थोड़ा खाने का कुछ देखने के लिए। देखते हैं आगे क्या मिलता है। ज़्यादा बड़ा दुकान नहीं मिला था, हम फ्रूटी ले लिए। भाई भी एक फ्रूटी लिए थे। रोड में है एक सेठ का शोरूम, भाई यहीं रुके हुए थे। भाई लोग का चल रहा है बातचीत, पूरा वो बता दे रहे हैं कितना ये सब करे। टायर यहाँ मिल जाएगा आपको। ये काफ़ी बड़ा शोरूम है टायर का, देखिए। भैया ने चढ़ा दिया एक टायर चेंज। ये तो निकाल दिए हैं, एक चक्का में लग गया है, दूसरा हो रहा है। ये भैया निकाल दिए इसको। अब न्यू टायर लगाएंगे, लगा रहे हैं इसमें न्यू टायर। देखिए किस टाइप से इसमें लगाएंगे। ये तो लगेगा देखिए मशीन से और इजी से। बैटिंग रूम में गाड़ी का टायर हो रहा है चेंज। तो फाइनली हो गया है टायर चेंज, अलाइनमेंट चल रहा है, लगा हुआ है इसमें भी। बाकी तो चारों चक्कर लग गया है। तो फाइनली बन गया है गाड़ी, निकल रहे हैं हम। तुम यहीं रहो। भाई बोल रहे हमको तुम यहीं रहो,